आफ्रिकीय देश गाम्बिया रे 60 रु अधिक शिशुंकर मृत्यु को नहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन पक्षरु सतर्क करा परे एहाकु गुरुतर सहित नहीं केंद्र सरकार। सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन पक्षरु घटनार तुरंत तदंत करने निर्देश दिया जायछि। भारतीय ड्रग्स कंपनी द्वारा निर्मित ठंडा और काश सिरप सेवन पर गाम्बिया रे किछि शिशु गुरुतर होगा सहित 66 जनकर मृत्यु होइथिबार संदेह करा जाउछि। औषध सेवन पर शिशु मानकठारे ब्रुकक समस्या देखा परे सेमानकर मृत्यु होइथिला। एभली संवेदनशील घटना को अत्यंत गुरुतर सहित नहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन। शिशु मानकर मृत्यु सेमानक परिवार पाई अत्यंत हृदय विदारक। विश्व स्वास्थ्य संगठन पक्षरु भारतीय औषध निर्माता और ड्रग्स नियामक सहित मिसी मिलित भाव में आहुरी तदंत करा जाउछि। औषध नमूना डाई इथाइलिन ग्लाइकल और एथिलीन ग्लाइकल थिबार सूचना मिली। एगुड़िक अत्यंत विषाक्त और मनुष्य पाई घातक। यह द्वारा पेटरे जंत्रणा, बांति, झाड़ा, परिस्रारी समस्या, मुंडबिंधा, मानसिक अवस्था परिवर्तन सहित गुरुतर किडनी समस्या देखा दी था। एथिजोगु रोगीर मृत्यु मध्य होइथाय बोली सूचना मिली। WHO has today issued a medical product alert for 4 contaminated medicines identified in the Gambia that have been potentially linked with acute kidney injuries and 66 deaths among children. The 4 medicines are cough and cold syrups produced by Maiden Pharmaceuticals Limited in India. WHO is conducting further investigation with the company and regulatory authorities in India. While the contaminated products have so far only been detected in the Gambia, they may have been distributed to other countries. WHO recommends all countries detect and remove these products from circulation to prevent further harm to patients. ए संपर्क में अधिक आलोचना करबा आलोचना पे हम सहित शिशु रोग विशेषज्ञ डाक्टर प्रभाकर मिश्र जोड़ी होचंती फोन लाइन रे। डॉक्टर मिश्र आपन को स्वागत आलोचना को। डॉक्टर मिश्र WHO रो आपण ये प्रतिक्रिया सुनिले गाम्बिया रे जो घटना घटी 60 जन छुआंकर मृत्यु सारी ये जनरल कफ सिरप पीवा परे एभली मृत्यु काहे की हेउछि कारण कोन थाई पारे? हाँ नमस्कार। एक्चुअली वर्तमान जो रिपोर्ट आछि WHO जो डायरेक्टर जनरल टेड्रोस अधानम कहिसंती से रिपोर्ट रे से माने दर्शाइछंती 4टा सिरप थिला जोटा कि गोटे होची प्रोमेथाजिन ओरल सॉल्यूशन आ गोटे थिला कोफेक्स मालिन बेबी कफ सिरप आ गोटे थिला मैकअफ बेबी कफ सिरप आ गोटे थिला मैग्रिफ एन कोल्ड सिरप। तेणु एटा साधारणतः कफ एंड कोल्ड मेडिसिन आउ सेठी बिक्री होतला सेठी सेमाने बहुत जगह रे हमर इंडिया रे भी एमटी अछि। सेमाने कोन करंती ना काउंटर को जानती ओवर दी काउंटर सेल ता कोन दी ओटीसी मेडिसिन काउंटर रे जाई कि पिला को ठंडा काश होइछि औषध नै जानती। केते गुडिए जिंस अछि जुगुडा कि बड़ बड़ कंट्री रे थाए सेमाने प्रेस्क्रिप्शन न देखले औषध देबे नै। तेणु आमे जदी ओवर दी काउंटर एमटी मेडिसिन सब दबा बेले बेले मेडिसिन रो क्वालिटी कंट्रोल न थाए तादरे विभिन्न कंटामिनेंट थाए बा टॉक्सिक मटेरियल थाए जोटा कि तार किडनी इंजुरी कला एक्यूट किडनी इंजुरी करी रेनाल फेल्युअर कली से 60 पिला मरि गले बोली रिपोर्ट रे दर्शाइछंती। तेणु सेतरे डाइथिलिन ग्लाइकल भली टॉक्सिक सब्सटेंस मिसी जायथला जोटा कि कफ सिरप कंपोजिशन सांगे थिला। तेणु से गुडी को पिलार काश कमिला अपर पक्ष से गुडी को किडनी को खराब कर देला। सेमानकर एक्यूट किडनी इंजुरी बा एक्यूट रेनाल फेल्युअर बा ब्रुकर फेल्युअर हला काम कलानी तेणु पिला माने मरि गले 60टा। किंतु डॉक्टर मिश्र आपण जो कथा कहउछंदी एमिति बिना प्रेस्क्रिप्शन रे हमर एठी भी अनेक अंशरे मेडिसिन दुकान रु ठंडा काश जर पई मेडिसिन नै आसुछंती किंतु कफ सिरप रे एते साइड इफेक्ट थाई पारे की? हाँ एक्चुअली कोन अछि ना देखंतु आमर गोटे छोट कथा मु कहूची गोटे हला हनी कंटेनिंग कफ सिरप आमर हनीटा आमे जानिछे अमृत पंचामृत भितरे महू किंतु वर्तमान अमेरिकन रिसर्च माने कॉलेज देखिले महूरे गोटे विषय अछि जोटा कि बटुलिनम फूड पॉइजनिंग जहा द्वारा कि 100 पिला मरि जाउछन। तेणु अमेरिका भले देश रे से माने महू थिबा कफ सिरप को वर्षे तळ को दउ नांती बिकॉज ऑफ इन्फेंट बटुलिज्म से भली सेटा गोटे दृष्टांत आगुर जना पड़िथिला
तेणु पिला माने रात्रि पिला काश होला कफ सिरप आनी देबे देउथिबे जुतरे महुथिबो सकाळ को पिलाटी बेड रे मरि जाथुबो जोटा कि सडन इन्फेंट डेथ होतला ते परि एटा गोटे घटना तेणु महू कंटेनिंग कफ सिरप से बैन कले तेणु ये सिरप रे तार क्वालिटी कंट्रोल ठीक नथिबारु तादेरे गोटे विषाक्त जिनस डाइथिलिन ग्लाइकल आ गोटे भी विषाक्त जिनस मिसिकी थिला जोटा कि पिला मानकर एक्यूट किडनी इंजरी कला पिलांकर रेनाल फेल्योर हला से नेचुरली किडनी फेल्योर हला जणा पड़लानी आ पिला माने मरि गले डॉक्टर मिश्र ये जो फार्मास्यूटिकल कंपनी रो ये जो प्रोडक्शन बा ये कफ सिरप केवल अफ्रिका देश गाम्बिया रे मध्य रहितला ना आम देश रे मध्य सर्कुलेट हेथिबो बा आम देश रे मध्य मिलुथिबो सेटा हमर वर्तमान अनुसंधान करिया पड़िबो से तार कोट सप्लाई करछि कोन करछि सेटा देखिबो पड़िबो सेटा हमर जो माने एप्रोप्रिएट अथॉरिटी अच्छी ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया डीसीजीआई से माने सब देखिबे बा स्टेट लेवल जो कंट्रोलर अछन से माने देखिबे एक कफ सिरप आ कोठी अछि तेणु से गुडा को सर्कुलेशन स्ट्रिक्टली बंद करिया पड़िबो से द्वारा कि आउ जीवन हानि न होय तमने मोटामोटी भाव रे ये जो कफ सिरप रे किछि टॉक्सिक रो परिमाण जहा कि कारण होउछि मृत्यु रो हां मृत्यु रो कारण होउछि ओके विषाक्त जिंस डाइथिलिन ग्लाइकल आ गोटा भी जिनस थिला दुईटा जिनस जो मानकर किडनी इंजुरी करे एक्यूट किडनी इंजुरी हठात किडनी रो कार्यकारिता को नष्ट कर दबो फल टॉक्सिक मटेरियल बॉडी रे जमा हबो आ एक्यूट रेनाल फेल्योर रे पिला माने मर दियो जोटा कि चिंता भी करी होबनी पिला मला पर इन्वेस्टिगेशन कला पर जणा पड़िबो आज्ञा बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर मिश्र आम सहित जोड़ी हुई आलोचना कर डाक्टर प्रभाकर मिश्र शिशु रोग विशेषज्ञ आम सहित आलोचना करते अत्यंत संवेदनशील प्रसंग आफ्रिकीय देश गाम्बिया रे कफ सिरप खाई 60 रु अधिक शिशुंकर मृत्यु होगा WHO ये प्रसंग को गंभीरतार सहित नहीं यार उत्पादनकारी फार्मास्यूटिकल कंपनी भारतीय होइथिबारु भारत में यार फार्मास्यूटिकल कंपनी रही तार उत्पादन नहीं तदंत करने को निर्देश दि जाइए तदंत आरंभ हो सारी।